Namaskar, hello and welcome to NCERT's live phone-in program. My name is Tanvi Khurana and all the 10th class students, you're watching us live on PM eVidya channel number 10. In this particular program of social science, we bring you the topic, The Rise of Nationalism in Europe, Part 4. All the first three parts are already uploaded on our YouTube channel, NCERT Official. I would request you to please watch all those uploaded sessions because they are connected. This is one topic and this is the fourth part of the same topic. So we have an expert with us who will be explaining about the rise of nationalism in Europe, and let's meet him. He is Shri Pavan Kumar Gupta. Welcome, sir. Namaste, sir. Thank you. Sir, sir is a PGT in history from Kendriya Vidyalaya Janakpuri, New Delhi. So if you have any questions, any queries regarding this, please feel free and mail it to us on our email ID, which is dth.class10@ciet.nic.in. And if you want to know about our schedule, about our programs, timetable, then please visit our websites, Swayam Prabha and CIET, and watch all these sessions. So let's ask, sir. Sir, could you please sum up the third part of the same topic and then tell us what exactly are we going to learn in this fourth part? Okay. Thank you, Tanvi. Thank you again. So I am welcoming my dear learners. So, dear learners, we have already learned about the rise of nationalism in our previous slides, right? So here we will learn the next slide, and before moving forward, we should have a look on the some precautionary measures regarding COVID, as we have done earlier. And here are some contents which we learned and we are going to learn in this chapter. And here is, you can see a slide, right? And this slide is regarding, means what are the different topics we learnt and we are going to learn. So students, in previous slide, we learnt about the some of the topics of unification of Italy, right? So we learnt that Italy was divided into seven states, right? And all of those seven states, only one of the state, that was Sardinia Piedmont, and that was only related to, or in other words, we can say that the rulers of Sardinia Piedmont were related to Italy, right? So here we have to discuss the role of Giuseppe Mazzini. We have already discussed his role in our previous sessions, right? Today we will discuss about the role of Count Camillo di Cavour. So here we have all these things discussed, right? And here you can see the map, right? And in this map you can see that the northern part of Italy, that was under the domination of Austria, the middle part, that was under the domination of Pope, and the southern part, that was dominated under the influence of Spain. And here you can see Sardinia and Piedmont, right? So only these rulers were related to Italy. So all these three parts, or we can say in the unification of Italy, three personalities played a major role. Here you can see, and we have already discussed about Giuseppe Mazzini and what was his role. Actually, he was a revolutionary, and he motivated, he inspired the people of Italy to fight against the foreign powers and to free their countries. And he made, or he formed, two very major organizations. Here you can see Young Italy and Young Europe. Now, students, we will talk about Count Camillo di Cavour. So actually, he was the prime minister of Italy, or in other words, we can say Sardinia Piedmont. And what he did, as we have seen in our previous maps, right?
So this part was under the Austria, and at that time Austria and France, right, those were actually the friends. So by his diplomatic tactics, उन्होंने क्या किया कि अपनी डिप्लोमेसी के थ्रू उन्होंने क्या किया, फ्रांस को ही सेपरेटेड फ्रॉम ऑस्ट्रिया, और बाद में उन्होंने क्या किया, कैबूर ने ही फॉर्ड विद ऑस्ट्रिया एंड अल्टीमेटली ही डिफीटेड ऑस्ट्रिया. सो इन दिस वे ही लिबरेटेड द नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इटली और द नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इटली फ्रॉम द डोमिनेशन ऑफ ऑस्ट्रिया इन 1859. Now the next role was, and it was very important role, and this role was of Giuseppe Garibaldi. So who was Giuseppe Garibaldi? Actually, he was also one of the revolutionary personality of Italy, and he was related to southern Italy, and this was known as Two Sicilies. Here you can see, I am showing you again the map, right? So here you can see these two parts. These are known, at that time these were known as Two Sicilies. So here you can see there was the domination of Spain. So what Garibaldi did, right? Garibaldi formed an organization. He started a movement that was known as Red Shirt Movement. And why it was known as Red Shirt Movement? Because most of the members of this movement, they used to wear red shirt. And he organized the March of Thousands. Means उसने क्या किया कि बहुत सारे अपने जो supporters थे, followers थे, revolutionaries थे, उनको इस बात के लिए motivate किया that they should protest against the Spanish rulers. और इस तरीके से उन्होंने जो अपना एक expedition of thousands या एक तरीके से अपना जो agitation start किया, and very soon thousands of people they joined this movement, and ultimately Spanish rulers were forced to leave Italy. And in this way, in 1860, right, the southern part of Italy was liberated. Iske baad unhone kya kiya, he moved towards the Papal States. Papal States jo abhi aapko map mein dikhaya, jo middle part tha, actually at that time it was under the domination of Pope. To unhone kya kiya ki phir उस पेपल स्टेट की तरफ मूव किया, एंड अल्टीमेटली इन 1817 ही वाज एबल टू लिबरेट दिस पार्ट फ्रॉम द डोमिनेशन ऑफ पोप. सो स्टूडेंट्स, इन दिस वे द यूनिफिकेशन ऑफ इटली वाज कंप्लीटेड. एंड हियर यू कैन सी, इससे हमें क्या सीख मिलती है कि हमारे ऊपर चाहे जितनी भी शक्तियों का, जितनी भी पावर्स का, कितना भी अगर डोमिनेशन हो उनका, इस तरीके से हमारे ऊपर शासन हो, अगर वहाँ के नागरिक चाहें देन दे कैन डू एनीथिंग, एंड इंडिया इज आल्सो वन ऑफ इट्स गुड एग्जांपल. नाउ स्टूडेंट्स, हियर वी कैन सी द अनदर टॉपिक, एंड दिस अनदर टॉपिक इज रिलेटेड टू ब्रिटेन. तो ब्रिटेन के बारे में आपने इसके बहुत सारे नाम सुने होंगे, कभी हमें इंग्लैंड के नाम से, कभी ब्रिटेन के नाम से, कभी ग्रेट ब्रिटेन के नाम से, कभी यूनाइटेड किंगडम के नाम से. तो इस तरीके से हमें कई नाम इसके सुनने को मिलते हैं, राइट? तो इस तरीके से हम देखें तो व्हाई दीज नेम्स वर गिवन. सो हियर वी आर गोइंग टू एक्सप्लोर ऑल दीज थिंग्स. तो एक्चुअली हम देखें द प्रोसेस ऑफ यूनिफिकेशन ऑफ ब्रिटेन वॉज ऑल्सो ए लॉन्ग प्रोसेस, एंड इट वॉज क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम द प्रोसेसेस ऑफ द यूनिफिकेशन ऑफ अदर कंट्री. जैसे हमने देखा जर्मनी का यूनिफिकेशन, तो उनको लड़ाई लड़नी पड़ी. वी हैव जस्ट डिस्क्राइब्ड अबाउट द यूनिफिकेशन ऑफ इटली, उनको लड़ाइयाँ लड़नी पड़ी, मूवमेंट्स चलाने पड़े. लेकिन जो ब्रिटेन का यूनिफिकेशन हुआ वो कुछ मायनों में अलग था. तो देखते हैं कि किस तरीके से जो ब्रिटेन का यूनिफिकेशन था दैट वॉज डिफरेंट, राइट? तो अगर हमें इसके आंसर को लिखना है, सो दीज आर सम की पॉइंट्स, राइट? एंड अंडर दीज पॉइंट्स यू कैन राइट द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, द यूनिफिकेशन ऑफ ब्रिटेन. सो द ग्रोथ ऑफ इंग्लैंड ओवर द अदर पार्ट्स, द ग्लोरियस रेवोल्यूशन, एक्ट ऑफ यूनियन, एंड ऑक्यूपेशन ऑफ नॉर्दर्न आयरलैंड.
So here we are going to discuss all about them one by one. So students, see here, you can see that this is the map, right? And actually before the 18th century, जो हमको ये अलग अलग जो parts दिखाई पड़ रहे हैं, England, Wales, right? Scotland, actually these were different parts and their ethnic composition, their languages, their cultures, everything was quite different from each other. लेकिन आगे चलकर क्या हुआ कि जो इंग्लैंड का जो पार्ट था, ये इंग्लैंड का पार्ट धीरे धीरे इसने जो इसके आसपास के जो एरियाज थे, वेल्स था, स्कॉटलैंड था, इनके मुकाबले इस इंग्लैंड के पार्ट ने ज्यादा डेवलप करना स्टार्ट किया. एंड देयर वाज सो मेनी रीजंस, दैट्स व्हाई दिस पर्टिकुलर पार्ट ऑफ दीज आइलैंड्स डेवलप्ड मच, राइट? तो इनमें से कुछ पार्ट्स को यहाँ पर हम देखेंगे. तो इनमें सबसे जो इम्पोर्टेंट पार्ट्स थे कि वहां पर बहुत सारे इस तरीके से एक तरीके से इंडस्ट्रियलाइजेशन का धीरे धीरे वहां पर डेवलपमेंट होने लगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ रहा था, वहां पर जो एक मिडिल क्लास था, मिडिल क्लास का राइज हो रहा था, एंड मोस्ट ऑफ द पीपल ऑफ मिडिल क्लास वर इंटरेस्टेड इन ट्रेड. तो इस तरीके से देयर वर सो मेनी रीजंस, और इसकी वजह से क्या हुआ कि जो इंग्लैंड का जो पार्ट था, इसने धीरे धीरे क्या किया, दे स्टार्टेड टू डोमिनेट द नियर बाय एरिया. इन्हीं को अभी हम यहाँ पर देखेंगे कि किस तरीके से धीरे धीरे इंग्लैंड ने अपने जो नियर बाय एरियाज थे उनको डोमिनेट करना स्टार्ट किया, और फिर अल्टीमेटली ऑल दिस एरिया बिकेम और कन्वर्टेड इनटू अ नेशन. सो दिस वाज द प्रोसेस. सो हियर स्टूडेंट्स, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, दैट इज ग्लोरियस रेवोल्यूशन. इट इज ऑल्सो नोन एज ब्लडलेस रेवोल्यूशन. So what was glorious revolution? इसको हिंदी में बोलते हैं शानदार क्रांति या रक्तहीन क्रांति. तो एक्चुअल में इसको रक्तहीन या ब्लडलेस रेवोल्यूशन क्यों बोलते हैं? बिकॉज द पावर्स ऑफ मोनार्क, द पावर्स ऑफ किंग वर शिफ्टेड टुवर्ड्स द पार्लियामेंट. यानी जो राजा की जो पावर्स थी वो पार्लियामेंट को शिफ्ट कर दी गई, राइट? एंड All these things particularly were done in 1688, right? और जो यहाँ पर आप देख सकते हैं King James II, right? तो ये जो King James II थे, इनसे राजा की सारी powers को लेकर और parliament को shift कर दिया गया. And now parliament started to rule on behalf of the king, as we are seeing this system even today, right? तो इस तरीके से जब सारी पावर्स पार्लियामेंट के अंडर में आ गई, नाउ द पार्लियामेंट स्टार्टेड टू रन द कंट्री अकॉर्डिंग टू द रूल्स एंड रेगुलेशन. और इस तरीके से धीरे धीरे वहां पर जो राजा की जब पावर्स को यानी कि खत्म कर दिया गया, तो उनका जो एक तरीके से मनमाने ढंग का जो शासन था, या इस तरीके से वो अपने मनमाने ढंग से बिना कोई कॉन्स्टिट्यूशन के शासन चलाते थे, जब उस पर लगाम लगी तो क्या हुआ, नेचुरली दिस पार्ट ऑफ आइलैंड्स और पर्टिकुलरली इंग्लैंड स्टार्टेड टू बी डेवलप. सो दिस वाज़ द ग्लोरियस और ब्लडलेस रेवोल्यूशन. और इसको ब्लडलेस रेवोल्यूशन क्यों बोलते हैं, क्योंकि हम देखते हैं कि जहां कहीं भी अगर राजा की पावर्स को छीना जाए तो बहुत बड़ी क्रांति करनी पड़ती, बहुत लड़ाइयां लड़नी पड़ती हैं. जैसे आपने फ्रांस में देखा, तो फ्रांस में जब वहां से राजा, वहां के राजा से जब पावर्स को लिया गया, तो आप देखें कि फ्रेंच रेवोल्यूशन हुई. लेकिन इंग्लैंड में क्या हुआ, ऑल दीज थिंग्स वर डन इन अ वेरी इजी मैनर, बहुत आराम से हो गया. एंड दैट्स व्हाई इट इज आल्सो नोन एज ग्लोरियस रेवोल्यूशन. तो इस तरीके से दिस वॉज वन ऑफ द रीजंस फॉर द डेवलपमेंट ऑफ इंग्लैंड. नाउ देयर इज another thing, that is Act of Union. So what was this Act of Union? This Act of Union was executed in 1707, right? So is Act of Union mein aap dekhen ki jo England aur Scotland, right, yahan par, yes, ye dekhen, England and Scotland, in dono England aur Scotland ne aapas mein ek samjhota kar liya, aur aapas mein samjhota karke इन्होंने इस पूरे एरिया को एक कर लिया, यूनियन, यूनाइट कर लिया,
and that's why it is known as Act of Union, right? And under this Act of Union, what happened? You can see means this area became one area. But actually what happened? Here you can also see on the slides, right? So, jab in dono areas ko ek kiya gaya, to yahan par kya tha ki England ne kya kiya, dheere dheere apni language ko, apni culture ko, apni jo dusri jo aspects the, all those aspects were imposed over the Scotland. Scotland ke upar dheere dheere apni cheezon ko impose karna start kar diya. और इससे क्या हुआ कि जो जो यानी स्कॉटलैंड के लोग थे, जो स्कॉटिश कल्चर थी, धीरे धीरे दैट वाज एबोलिश्ड, दैट वाज रुइंड, एंड नाउ द पीपल ऑफ इंग्लैंड स्टार्टेड टू डोमिनेट ओवर द स्कॉटलैंड. तो उस तरीके से इन्होंने एक्ट ऑफ यूनियन के थ्रू क्या किया कि उस पूरे एरिया को ना सिर्फ पॉलिटिकली कैप्चर कर लिया, but they also established their cultural identity too over that area. So students, it is known as Act of Union, right? Now here we can see the another part, right? And it is also the one of the parts related to the unification of Britain, and it is related to Ireland, right? Yahan par aap map mein dekhein, here you can see the Ireland, right? तो Ireland के साथ में क्या हुआ, जैसे आपने Scotland के साथ में देखा, तो Ireland में क्या था, particularly the northern part of Ireland, right? तो पूरे Ireland पर जो Catholics, अगर हम Christianity में देखें, दो Christianity की वैसे तो दो main branches हैं, right? One is Catholic एंड अनदर इज प्रोटेस्टेंट, राइट? तो यहाँ पर जो नॉर्दर्न पार्ट है, इस नॉर्दर्न पार्ट पर प्रोटेस्टेंट जो क्रिश्चियंस थे उनके नंबर्स ज्यादा थे, दोज वर इन मेजॉरिटी. और जो इंग्लैंड के, अभी हमने जो आपसे ग्लोरियस रेवोल्यूशन की बात की, यहाँ पर आप देखें इस ग्लोरियस रेवोल्यूशन में क्या हुआ कि जो जेम्स सेकेंड थे ही वॉज कैथोलिक, लेकिन इनकी जगह पर जो उनकी प्रोटेस्टेंट डॉटर थी मैरी, ठीक है, एंड विलियम ऑफ ऑरेंज जो उनके हस्बैंड थे, यानी कि एक तरीके से इंग्लैंड बिकेम प्रोटेस्टेंट, ठीक है. तो यहाँ पर जो प्रोटेस्टेंट ब्रांच है इसको इन्होंने एडॉप्ट किया. तो धीरे धीरे इंग्लैंड ने क्या किया कि यहाँ के जो प्रोटेस्टेंट थे नॉर्दर्न आयरलैंड के, उनको प्रमोट करना स्टार्ट किया, और धीरे धीरे वहां पर उनकी पॉपुलेशन को बढ़ाना स्टार्ट किया, उनको इस तरीके से इकोनॉमिक सपोर्ट करना स्टार्ट किया. और इस की वजह से क्या हुआ कि दिस पर्टिकुलरली पार्ट, नॉर्दर्न पार्ट ऑफ आयरलैंड वाज डोमिनेटेड बाय इंग्लैंड. धीरे धीरे इंग्लैंड ने इस पर अपना डोमिनेशन कर लिया, और इसकी वजह से क्या हुआ, जो इंग्लैंड आयरलैंड के जो लोग थे, दे प्रोटेस्टेड अगेंस्ट दिस डोमिनेशन ऑफ इंग्लैंड. उन्होंने जब इस तरीके से प्रोटेस्ट किया तो बहुत सारे लोगों ने प्रोटेस्ट किया, एंड वन ऑफ देयर लीडर्स हु वाज वोल्फ्टोन. तो वोल्फ्टोन ने क्या किया, जो उनकी ऑर्गेनाइजेशन थी यूनाइटेड आयरिशमैन, तो इन्होंने 1798 में बहुत एक तरीके से बहुत ज्यादा विरोध किया इंग्लैंड का, लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ, इंग्लैंड सप्रेस्ड दैट रिवोल्ट. एंड इन 1801 दिस नॉर्दर्न पार्ट ऑफ आयरलैंड वाज डोमिनेटेड बाय इंग्लैंड. तो इस तरीके से ये जो पूरा पार्ट था, अब ये पूरा पार्ट इंग्लैंड के डोमिनेशन में आ गया. सो इस तरीके से द प्रोसेस ऑफ यूनिफिकेशन ऑफ ब्रिटेन वाज कंप्लीटेड. एंड हियर स्टूडेंट्स, फ्रॉम दिस मैप यू कैन वेरी क्लियरली सी द डिफरेंट नेम्स, राइट? तो ये आपको इंग्लैंड दिखाई पड़ रहा है, जो इंग्लैंड बोलते हैं, राइट? इंग्लैंड और स्कॉटलैंड को मिलाकर, राइट, इट इज ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है. इसी तरीके से यहाँ पर हम देखें तो जो इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड, इन सबको मिलाकर इट इज यूनाइटेड किंगडम, राइट? यहाँ पर ये पूरा आयरलैंड आपको दिखाई पड़ रहा है, एंड ऑल दीज एरियाज आर नोन एज ब्रिटिश आइजल्स, राइट? तो इस तरीके से द यूनिफिकेशन ऑफ ब्रिटेन वॉज कंप्लीटेड.
एंड इसके यूनिफिकेशन के बाद में आप देखें कि ब्रिटेन ने क्या किया कि इस पूरे एरिया पर, ठीक है, अपना जो फ्लैग था, अपना जो नेशनल एंथम था, जो इंग्लिश लैंग्वेज थी, ऑल दीज थिंग्स वर इम्पोज ओवर ऑल दीज एरिया। और इस तरीके से अगर हम देखें तो जो नॉर्दर्न आयरलैंड के लोग हैं, राइट, दो आर स्टिल फाइटिंग अगेंस्ट द इंग्लैंड, आज तक वो इंग्लैंड से इसके लिए संघर्ष कर रहे हैं। सो दिस वॉज द यूनिफिकेशन प्रोसेस ऑफ ब्रिटेन। नाउ स्टूडेंट्स, वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑफ दिस चैप्टर, एंड दिस टॉपिक इज बाल्कन क्राइसिस, राइट। तो एक्चुअली क्या हुआ, आपने देखा इस बहुत लंबे चैप्टर में आपने किस तरीके से यूरोप में नेशनलिज्म फैला, नेशनलिस्ट फीलिंग्स फैली, ठीक है। धीरे धीरे क्या हुआ, ऑल दीज नेशनलिस्ट फीलिंग्स, ऑल दिस नेशनलिज्म वॉज कन्वर्टेड इंटू एक्सट्रीम नेशनलिज्म, यानी जो वहां का राष्ट्रवाद था वो अति राष्ट्रवाद में बदल गया। एंड एक्सट्रीम नेशनलिज्म क्या है, कि सिर्फ और सिर्फ अपनी कंट्री को ही सब कुछ समझना, दूसरी कंट्रीज को इंफीरियर मानना, उनको हेट करना, ये मानना कि सारे वर्ल्ड पर हमारी कंट्री का ही डोमिनेशन होना चाहिए, इस तरीके से। तो ऑल दीज थिंग्स वर कन्वर्टेड इनटू एक्सट्रीम नेशनलिज्म। तो इस तरीके से एक्सट्रीम नेशनलिज्म की जब फीलिंग्स आ गई वहां पर, बहुत सारे नेशन स्टेट्स बन गए, बहुत सारी कंट्रीज ने अपने आप को यूनाइट कर लिया। तो इस तरीके से इन सारी कंट्रीज का जो एक कॉन्फ्लिक्ट्स थे, All these conflicts could be seen in the area of Balkan. Balkan के area पर इनको हमको देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हम देखें जो Balkan area है, सबसे पहले हम map पर देखते हैं। तो here you can see this Balkan area. Here you can see Black Sea, right? तो Black Sea के आसपास की जो countries हैं, and here you can see the names, right? Slovenia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, सर्बिया, मोंटेनिग्रो, मैसेडोनिया, राइट, ऑल दीज कंट्रीज, अल्बानिया। यहाँ पर हमने पिछले टॉपिक्स में ग्रीस के बारे में चर्चा की थी, द ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, राइट। तो इस तरीके से ऑल दीज कंट्रीज। तो यहाँ पर यू कैन सी द कंट्री टर्की, ठीक है, जो यहाँ पर आपको टर्की दिखाई पड़ रहा है। तो यहाँ पर क्या था कि एट दैट टाइम द रूलर्स ऑफ टर्की were known as Ottoman, means there was a very wide empire, there was a very vast empire, right, of Muslims, and that was known as Ottoman Empire. इसके बारे में हमने पीछे भी चर्चा करी थी, ठीक है। तो यहाँ पर जो यानी मुस्लिम रूलर्स थे, उनका इन पूरे एरियाज पर कब्जा था। जैसे आपने यहाँ पे ग्रीस के बारे में पढ़ा था, ठीक है, तो ग्रीस ने किस तरीके से अपने आप को ऑटोमन रूलर से अलग किया। इसी तरीके से यहाँ पर हम देखें कि जब ये बहुत सारी जो यानी कि यूरोपियन कंट्रीज थी, यहाँ पर जब नेशनलिज्म की फीलिंग फैली, तो मींस दीज कंट्रीज वर आल्सो वेरी मच इम्प्रेस्ड, वेरी मच मोटिवेटेड फ्रॉम द फीलिंग्स ऑफ नेशनलिज्म, राइट। तो इन फीलिंग्स के थ्रू क्या हुआ, दीज कंट्रीज वांटेड टू सेपरेट themselves फ्रॉम द डोमिनेशन ऑफ ऑटोमन एम्पायर। तो इन ऑटोमन एम्पायर या टर्की के जो रूलर्स थे, मुस्लिम रूलर्स थे, उनसे वो फ्रीडम चाहते थे। और ग्रीस की तरह क्या हुआ, धीरे धीरे ऑल दीज कंट्रीज बिकेम फ्री फ्रॉम द डोमिनेशन ऑफ टर्की, ठीक है। और जब ये एक तरीके से इंडिपेंडेंट नेशंस बन गए, जब स्वतंत्र राष्ट्र बन गए, तो क्या हुआ कि जो यहाँ के जो रूलर्स आप देखें, इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी, इन सारे जो कंट्रीज के इंटरेस्ट जो थे, दो इंटरेस्ट वर इन दीज कंट्रीज। और यहाँ पर हर कंट्री, चाहे वो इंग्लैंड हो, फ्रांस हो, जर्मनी हो, स्पेन हो, वो चाहते थे कि इन कंट्रीज का डोमिनेशन हमारे अंडर में आ जाए, ये कंट्री हमको सपोर्ट करें। और इसकी वजह से क्या हुआ कि इन कंट्रीज के बीच में ही आपस में बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशन फैल गया, ठीक है। इनके बीच में बहुत ज्यादा इस तरीके से जब कंपटीशन फैला, तो अल्टीमेटली ऑल दीज कॉम्पिटिशंस, ऑल दीज स्ट्रगल्स, राइट, ऑल दीज कॉन्फ्लिक्ट्स वर अल्टीमेटली कन्वर्टेड इनटू फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, राइट। तो इस तरीके से ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट हो गया। सो स्टूडेंट्स,
here we have seen the Balkan crisis. तो सबसे पहले बाल्कन, बाल्कन क्या है? बाल्कन इज द रीजन नियर द ब्लैक सी, ठीक है, और इस ब्लैक सी की कंट्रीज पर क्या था कि ऑटोमन एम्पायर का कब्जा था, धीरे धीरे ये कंट्रीज उससे स्वतंत्र हुए और मोस्ट ऑफ द यूरोपियन कंट्रीज वांटेड टू मिस एस्टेब्लिश देयर ओन इन्फ्लुएंस ओवर दीज कंट्रीज एंड इट वॉज अल्टीमेटली रिजल्टेड इन टू फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. सो दिस वॉज ऑल अबाउट दिस टॉपिक, राइट. तो यहाँ पर हम देखें कि वॉट वी लर्न टूडे, राइट. सो एक्चुअली वी लर्न द यूनिफिकेशन ऑफ इटली, राइट, एंड अंडर इट वी स्टडीड द डिफरेंट रोल्स ऑफ डिफरेंट लीडर्स ऑफ इटली, राइट. देन वी केम टू नो अबाउट द यूनिफिकेशन ऑफ इंग्लैंड. And under it, we learned about the Act of Union, the Glorious Revolution, or Bloodless Revolution, and the imposition over the Ireland. And ultimately, we learned about the Balkan crisis. Okay. Sir, now that the whole topic has been finished, it was a huge topic, the rise of nationalism in Europe, and we learned a lot of things. Throughout these four parts, क्या आप हमारे दर्शकों को जो बच्चे 10th class के इस वक्त के session देख रहे हैं उन्हें कोई easy method बताना चाहेंगे या एक तरीका stable तरीका बताना चाहेंगे जिससे कि वो ये नाम difficult नाम और जो history है उसे याद कर सके? जी बहुत ही अच्छा आपने question पूछा and it is the problem of most of the students, right? कि हम डेट्स को किस तरीके से याद करें और इस तरीके से इयर्स को और नेम्स को कैसे याद करें. सो स्टूडेंट्स, दिस चैप्टर इज रिलेटेड टू द यूरोपियन हिस्ट्री. तो इसका देखें, जो तन्वी मैडम ने पूछा तो और आप सबकी भी ज्यादातर स्टूडेंट्स की ये प्रॉब्लम्स रहती हैं, तो इसका सबसे जो सरल तरीका है, रीड दिस चैप्टर एज मेनी टाइम्स एज यू कैन. जितनी भी बार आप इस चैप्टर को रीड करेंगे, every time you will explore new things within it, आपको हर बार इसमें से नई नई चीजें मिलेंगी. और इसका इसके बाद क्या है कि जो जो चीजें आपको important लग रही हैं उनको हम notes बनाएं, खुद लिखें, ready-made notes नहीं, we should write by ourselves. खुद जब हम notes बनाएंगे it would be much more better. और इसके बाद जहां तक बात रहेगी years की और dates की, तो हम क्या करें कि चैप्टर वाइज सारी डेट्स को एक जगह पर लिखें, राइट. ऑल दीस थिंग्स शुड बी रिटन एट वन प्लेस एंड वी शुड रिवाइज देम अगेन एंड अगेन. उनको बार बार हम रिवाइज करें और जितनी बार हम रिवाइज करेंगे उन चीजों को, हमारा कॉन्सेप्ट उतने ज्यादा क्लियर होता चला जाएगा, हमको चीजें उतनी ही ज्यादा लर्न होती चली जाएंगी एंड वी कैन रिमेम्बर देम फॉर अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम. ओके सर, बिकॉज इसमें मैप्स बहुत ज्यादा यूज हो रहे हैं, हमें ज्योग्राफी का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, इसके लिए कुछ टिप्स देना चाहेंगे आप स्टूडेंट्स को? स्टूडेंट्स, जहां तक मैप का बात है तो आपको मैप की प्रैक्टिस करनी है इसमें. और एक्चुअल में क्या है कि मैप अगर हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इस चैप्टर से मैप्स को एग्जाम्स में नहीं पूछा जाता है, बट इवन देन वी हैव टू लर्न अबाउट द डिफरेंट मैप्स एंड डिफरेंट एरियाज ऑफ दिस चैप्टर, ठीक है. तो इनको हम क्या कर सकते हैं कि सबसे पहले इन सारे एरियाज को, इन कंट्रीज को एक बार हम मैप पर बुक देख कर मार्क करें और इसके बाद फिर क्या करें, वी शुड टेक अ ब्लैंक मैप एंड वी शुड पॉइंट और वी शुड उनको जो एरियाज हैं वी शुड मार्क देम बाय आवरसेल्व्स. और इसके बाद जो हमारी यानी मिस्टेक्स हैं उनको हम मैच करके और खुद से उनको रेक्टिफाई करें. सो इन दिस वे वी कैन आल्सो गेट मास्टरी ओवर द मैप्स एंड इफ वी नो द मैप सो मेनी थिंग्स आर ऑटोमेटिकली क्लियर टू अस. अभी आपने देखा कि किस तरीके से हमने जो टॉपिक को पढ़ा, अगर हम उन टॉपिक इसको मैप्स के थ्रू पढ़ते हैं सो दोज टॉपिक्स आर मच मोर क्लियरर एंड मच मोर इजियर फॉर अस. ओके सो वन लास्ट क्वेश्चन बिफोर वी रैप अप,
ये जो होल टॉपिक है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कितना इम्पोर्टेंट है, कितना वेटेज है इसका? जी, तो दिस टॉपिक इज वेरी वेरी इम्पोर्टेंट, राइट? और इस टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चंस, और पर्टिकुलरली इसमें जो कुछ क्वेश्चंस बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, राइट, जिनको अगर आप अगर एक बार देखेंगे तो यू वुड बी एबल टू राइट दोज आंसर्स, राइट? द रोल ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन, राइट, इन द स्प्रेड ऑफ नेशनलिज्म. नेक्स्ट वन इज द रोल ऑफ नेपोलियन, नेपोलियन क्या क्या रोल रहा, राइट, इन द सेम वे व्हाट वाज लिबरलिज्म, इसने किस तरीके से नेशनलिज्म को फैलाया, व्हाट वाज कंजर्वेटिव, वियना कांग्रेस, राइट, इन द सेम वे द इंडिपेंडेंस वॉर ऑफ ग्रीस, और इसके बाद में यूनिफिकेशन ऑफ इटली एंड यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी. दीज आर टू वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फ्रॉम दिस चैप्टर. तो इन क्वेश्चन, इन पर्टिकुलरली दोनों क्वेश्चंस को तो आपको बहुत ही अच्छे ढंग से लर्न करना है, यूनिफिकेशन ऑफ इटली एंड यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी. एंड एट लास्ट वी लर्न अबाउट द बाल्कन क्राइसिस. ओके, थैंक यू सो मच सर फॉर एक्सप्लेनिंग ईच एंड एवरीथिंग अबाउट द राइज ऑफ नेशनलिज्म इन यूरोप. थैंक यू वंस अगेन फॉर योर एंटायर टाइम. थैंक यू. Thank you all. Thank you, my dear learners. Thank you to all the viewers, to all the students. I hope you enjoyed this session and you will follow the process जैसा कि सर ने बताया इसे learn करने का. देखते रहिए हमारे और भी sessions. अगला हमारा session एक maths का है जिसमें हम बातचीत करेंगे polynomials, और second part होगा उसी topic का. तो आप हमारा PM E-Vidya चैनल नंबर 10 देखते रहिए. हम थोड़ी देर में हाजिर होते हैं. अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा. नमस्कार.